जी सारे प्यार भरी सताल हाँ जी आप अब बना जा रहे हैं मूंगरे जो कि मेरे अपने घर द ही मूंगरे हुए थे मैं ज्यादा टाइम ना लेंदी हुई ने अपा ने मूंगरे कट के रख लगे तो एक कटे आप आलू एक चमचा जीरा धनिया और दो लाल सुकिया मिर्चा जाने। लिया ने एक लिया प्याज अदरक का टुकड़ा पाँच तो छे कलिया मैं लिया ने लसन दियाँ एक टमाटर, एक हरा हरे लसन दिया जो भूखा ने अपा ने वह लिया ने आओ आप अगे इतने कड़ाई रख दी थी तो जो मूंगरे आप थोड़ा गर्म पानी केबालोंगी हाँ जी आप हम कड़ाही केल भी ज़्यादा नहीं पावे तेल बिल्कुल थोड़ा ही पावगे क्योंकि ज़्यादा तेल भी खाना साड़ी सेहत ठीक नहीं गा पाओ तो जी आप थोड़े तेल पाए इधर तो आप मोगरे थोड़ा उबलने रखा क्योंकि उबल जाने तो जल्दी ही बन जाने क्योंकि तो अपने मोंगरे भी उबल रहे हैं तो इधर आपवेंगे सब तो पहला घ्यों गर्म होने देखिए आप्यों सिर्फ एक थोड़ा कड़ाही तो था थे ही गर्म तेल के, के लाया वा कि अपने चिपके ना ਹਾਂਜੀ ਜਦ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਹਜੀਰਾ ਵਗੈਰਾ ਭੁਲ ਜਾਏਗਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਪਿਆਜ਼ ਲੰਬੇ ਲੰਬੇ ਕੱਟ ਲਾਂਗੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂਗੀ ਧਨੀਆ ਹਾਂਜੀ ਧਨੀਆ ਭੁੱਜਦੇ ਆਪਣਾ ਦੇਖੋ ਤੜਕਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਉਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀਰਾ ਜੀਰਾ ਵੀ ਭੁਜਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਟਾਂਗੇ ਮੈਂ ਦੋ ਲਾਲ ਹਰੀਆਂ लाल सॉरी लाल मिर्च लाल मिर्च में तोड़ लागे। के सुटिया इनू भुन लाँगी तक भजद उदों तक तो आप टमाटर प्याज वगैरह कट लें अपना ये ला गया तो अपने प्याज कट के हो गए आप सब तो पहले पावे ये अदरक क्योंकि अदरक तो थोड़ा सख्त हों आप बिना घ्यो तो ही भुन गए सिर्फ एक तबका क्या ही पाया ज्यादा नहीं पाया हाँ जी हम पावे प्याज जो आप कट के रखे ये भी आप मोटे मोटे ही कट्टे है ज़्यादा पता लेने आप बरीक नहीं कटने गए मोटे ही रखे ने तो इधर आपने मूंगरे ने रख दते कि थोड़ा जबाले जा जाएंगे पर तो जल्दी सब्जी तैयार हो जाती है पहले ही सारा तैयार करके अपने मूंगरे वगैरह कट के रखे थे कि जल्दी टाइम से बन जाए ज़्यादा टाइम ना लगे हाँ जी लाल जब तक अपने लाल हो प्याज हल्के ये पावगे हम आप लसन लसन आप ही पा लिया लसन तो बाद आप पावगे टमाटर फिर टमाटर भी आपने मोटे पीस ही रखे है चंकी तरह भन ले लादे हल्का जहा नमक કે કે આપા বিনা તેલ বিনা કા તોહી મસાલા ભુણના नमक પાયા નમક પાણી જો જો ભી આપા ટમેટા પાયો પાણી છડ જનગે અગર જરૂરત પડે તો આપા નું પાણી નાલ હી ભુણા લેના આહી આપા થોડા થોડા પાણી પાકે દે તો નાગેના तुम इस तरह भन के देखो तेल की बिल्कुल जरूरत नहीं पीती घट शेक से भुनना आपने थोड़ा थोड़ा पानी पाते रहने पानी गर्म रखे मैं देखो अपने प्याज भी लाल हो गए नहीं तो टमाटर भी अपने बिल्कुल पोले पै गए हैं मसाला अपना भज गया चंकी तरह हम हो गया ये पावगे आप जो ए, ले सी हरिया भूका लसन दियाँ अपना इन्होंने ही थोड़ा भन लागे हाँ जी हल्के सेकते ही भुन्ने आप मसाला थोड़ा टाइम तो लगता पर वाइया भुज जाता वो जे थोड़ा लगता कि नहीं भुज रहा तो हल्का हल्का पानी पाते तो रहो ज्यादा घिओ की जरूरत नहीं पई मैं ये सिर्फ घिख कड़ाही थले ही आप लाया सी ज़्यादा नहीं पाया ये अपना हम मसाला तैयार हो गया आप के पेस्ट जो आप पानी पैन थोड़ा उबला दीए तो इसका बनेगा पेस्ट जो कि बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है आप ज़्यादा जरूरत नहीं क्या पाने की जी आप कड़ाही गर्म धरिए दोबारा क्योंकि आप आपने जो पेस्ट, पेस्ट, पेस्ट। जी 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 पे तो है, है। आपा के, आपा के पेस्ट तैयार कर लिया हम आपे पेस्ट ये अपन जरूरत नहीं पीती घ्यौ की क्योंकि आप घट तो घट ही खाइए अपनी सेहत ठीक है आप पेस्ट चंकी तरह भुनोंगे पेस्ट में जिन्ना भी आप भुना उन्ना ही है अच्छा होएगा क्योंकि सारे मसाले भुन के न ही सब्जी टेस्ट बनती है आप थोड़ा थोड़ा करके पानी क्योंकि अपने को जो किता से जगवा अपने को जिद पेस्ट तैयार किया कप के ही आप पेस्ट पावे एचने हले अपने मसाले घट से भुन रहे हैं क्योंकि चंगा भाईगा इसलिए आप सेकते ही भुनांगे आप पामा सब तो पहला थोड़ा नमक क्योंकि आप पहला भी नमक पाया पर ज्यादा नहीं पा कि ज्यादा ना हो जाए नमक तो बाद आप गर्म मसाला वो भी थोड़ा ही पावे ज़्यादा नहीं चौथा हिस्सा चमचे छोटे का फिर पावगे आप पीसिया हुआ धनिया चौथा हिस्सा छोटे चमचे का फिर पावगे आप दे देगी मिर्च अर्धा चमचा जो अपने को छोटा ही है ये पावे उसंग अदा चमचा ये पावगे आप हल्दी जो कि हल्दी भी ज्यादा पाड़ी तो पैक चमचा ही हल्दी का पाया वा सब्जी थोड़ी अपनी चंकी तरह इन मसाले नुं सारे आपून गे जो भी आप मसाला भुनेगा उन्ना ही कलर छडेगा है हाँ जी अपना मसाला जिके तैयार है आप थोड़ा पानी होर पानी आप गर्म पाँद रहना थोड़ा थोड़ थोड़ा थोड़ पानी पा के ही मसाले भुजो भुनो तो क्योंकि भुन के मसाले ही अच्छे रेंद्ते हैं घ्यो की भी जरूरत नहीं पीती देखो कि सोना तलर आ रहा है कोई जरूरी नहीं आप घ्योच सब्जियां बना अगर जितने नहीं सरता उर पाओ पर जो आप घर सब्जी खाने तो वो आओ ना मात्र वजह भी पाओ ना मात्र का मतलब कि एक ढक्कन करीम और मैं एक ढक्कन भी घट पाया हाँ जी आपे हम आलू क्योंकि अपने को मूंगरे से पहला बाल ले जब अपने आलू अर्धे पक जाने उस टाइम आप आपवेंगे मूंगरे आलू अपने भलगे हैं तो आप भी है। थोड़ा मूंगरे जो कि अपने को थोड़े ही देखो जी कि सोहना कलर आया मसाले आलू सीघर सब्जी अपनी तैयार है तुम इस तरीके नाल सब्जी बनाओ तो बहुत ही टेस्टी बनती है और आप देखते ही और खंदे ही रह जाओगे इतनी टेस्ट सब्जी बनती है ये तो इस तरीके बनाओ घ्यो की भी जरूरत नहीं पैंती घ्यो भी बहुत नामात्र पेंदा का टकनदे टकनदे दे ही नाम मात्र पैंता एक ढक्कन ढाकन के करीब जिन तक चमचे के करीब ही पता अपने आलू सीगरों की सब्जी तैयार है जी